यार ये देखें, बिल्ली इधर ले गई हुई थी अपने बच्चे। ये हमने सारा सामान, ये देखें इतना कुछ पड़ा हुआ था, कूलर भी पीछे किया, और ये देखें अब निकाला है। तो अब ये फिर ले के जा रही है अपने बच्चे। ये देखें कितने प्यारे हैं। अभी अभी इसने मुंह खोला था, बड़ा खोल, बड़ा यार प्यारा है। इसके काम देखें, इनकी मदर मुझे लग रहा है आने वाली है, इनको फिर ले के जाएगी। मैं आपको दिखाता हूँ, ये आ गई महाराज जी। अभी देखना, जब ये मुंह में बच्चे को डाल लेगी ना, तो मैं फ़ौरन दरवाज़ा बंद करूँगा, तो ये फिर वापस रख के आएगी। फिर आ गए हैं, गई है वो आ गई बच्चों की। अब जा रही है, ये चलेगी। अब इसने मुंह में डालने हैं बच्चे, और देखना मैं दरवाज़ा बंद कर दूँगा। देखें देखें, ये कैच करने लगे मुंह के साथ, ये देखना, ये मुंह के साथ पकड़ रही है। लेकिन देना फ़ौरन दरवाज़ा बंद कर देना, तो इसने वापस लेके चले जाना। वो बिल्लियों की कहते हैं आदत भी होती है कि इन्होंने साथ घर भराने होते हैं, तो शायद ये वही आदत पूरी कर रही है, इसने साथ घर भरा के रहने। लेकिन मैंने इसको जाने कहीं नहीं देना। ये देखें, फेस में बाइट ऐसे बनाई जैसे खा रही है। ये देखें, डोर मैंने फ़ौरन ही क्लोज कर दिया, और वापस ले जाएगी। डोर में क्लोज कर दिया, और देखेंगे और उसको कहाँ से पकड़ा हुआ, वापस लेके जाएगी। देखिए यहाँ तक नहीं आई है, लेकिन आगे मैंने दरवाज़ा बंद कर दी, और वापस ले जाइए। वापस ले जाते ही बोला इसी में देखना, थोड़ा सा मैं खोल दूँ दरवाज़ा, और ये कैसे भाग गई। वापस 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 लाइया इनू, पागले मारना नहीं। लिया लिया लिया, इधर लिया। लेकिन कैसे उसने फेस में रखा हुआ है, यदि पता नहीं कैसे कुछ होता भी नहीं बच्चों को, इतनी देर दूर घसीट लेती है। देखें, थोड़ा मैं जूम करता हूँ, देखें उसने कैसे पकड़ा हुआ है। पता नहीं क्या करती हैं। देखें कैच कर रही है, मुंह के साथ ही था। शायद दरवाजे का वेट कर रही है। ये कैसे पकड़ा हुआ, मैं थोड़ा ले ऐसे, मैंने नहीं दरवाजा खोलना, इधर ले आ। देखिए यार, अभी भी इसका रद्दा वहाँ है, बाहर जाने का। छोड़ उसको, चले जो, आ जा, छोड़ दे, उधर को हो, ले जा इसको, टोकरी में ले जा। शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। चलो रख दो इसको, ये सारे बैठे हैं। ये लेकिन अब देखना, मैं दोबारा दरवाज़ा खोलना, तो इसने फिर किसी ना किसी को पकड़ के डालना। ये मैं आस पास आपके लिए बनवा रहा हूँ वीडियो, ये तो मैंने बनाने से इसने देख लिया। अब मैं थोड़ी देर बाद आपको दिखाता हूँ। देखें यार बच्चे, इसकी नहीं आज तक समझ आई कि ये यहाँ क्यों रहता है। हाँ, तू क्यों उधर पकड़ा, हाथ पकड़ा, मुँह खोल लिया। ठीक है यार, अब इनकी फीडिंग का टाइम हो गया, तो इंशाल्लाह फिर अगली वीडियो में मिलेंगे। देखें पकड़ के मुंह के साथ गीला हो गया कैसे। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।